एक चिड़िया को अपने बच्चे से बहुत लगाव था। वह उसे टोपी पहना देती है और खाना लेने के लिए चली जाती है। तभी अंडे में हलचल होने लगती है। वह टोकरी से गिरने वाला ही होता है। तभी एक पेपर प्लेन उसे बचा लेता है और बच्चा अंडे से पूरी तरह आजाद हो जाता है और ना समझ बच्चा उस पेपर प्लेन को ही खाने लगता है। लेकिन पेपर प्लेन उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखता था। वह पेड़ पर फल तोड़ने से उसकी मदद करता था और वह उसे पढ़ाता भी था। एक दिन बच्चा घमंड में आकर पेपर प्लेन से ही लड़ाई के लिए चैलेंज कर देता है और उस दिन से उन दोनों की दोस्ती टूट जाती है। एक दिन बच्चे को मस्ती सूझती है और पानी में छलांग मार देता है, जिसकी वजह से वह पेपर प्लेन पूरी तरह भीग जाता है और ठीक से उड़ नहीं पाता है और खाई में गिर जाता है। बच्चे को ये सब देखकर बहुत ज्यादा दुख होता है और वह पेपर प्लेन को बचाने के लिए उड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो भी खाई में गिरने लगता है। जब ये पेपर प्लेन देखता है तो जल्दी से अपना पानी नीचे उठता है और बच्चे को खाई में गिरने से बचा लेता है।